असलामुअलैकुम दोस्तों, मैं थोड़ा भाई अजमल शाह दूसरा देखते पैने अजमल टीवी हासिलपुर। आज जनाब भाई से बड़ा कमाल ते शौक वाला जानवर लाभ के हैं जनाब। जुमे वाले दिन मंडी होंगी कोई नहीं जनाब, असी फिर जाकर जनाब चाल फिर के इलाके च यानी विजिट करने हैं। तो जनाब इलाके च माशाल्लाह बच्चा लाभ आंदा, बच्चा का माशाल्लाह बहुत ही कमाल का आउट क्लास चीज़ माशाल्लाह, जिन्होंने डबल हड्डी आखते डबल फ्रेम डबल क्वालिटी का माशाल्लाह। नस्ल च 101%। ये जनाब एक पॉइंट की कमी को नहीं, अल्लाह पाक ने बहुत ही खूबसूरत बच्चा बनाया, बहुत ही कमाल का बकरा जनाब। हाले भी यदी उम्र है इस टाइम 7 महीने, फिर भी बकरी का माशाल्लाह दो तो मालिक ने पिवार आया माशाल्लाह माशाल्लाह कमाल की चीज़ लैके आंदी है जनाब। ये डबल हड्डी है आखते हैं माशाल्लाह दा फ्रेम चेक करो माशाल्लाह कितना लंबाई तो चौड़ाई वाला फ्रेम है जनाब। ये वजन चंगा बने अल्लाह के हुक्म जितना मर्जी इस वजन करे सुनो अल्लाह के हुक्म कर। मोटी लत मोटे पौने और चिट्टी अख मोटी सिंगिया जनाब, चिट्टी अख च बिल्कुल वाइट दो रंगी अख और बंद मत्था बिल्कुल बंद मत्था जनाब, कोई चिना को नहीं, काने भी हिक्के कलर दे। हर लिहाज है माशाल्लाह बच्चा आउट क्लास है, हर पॉइंट है माशाल्लाह बच्चा कमाल दा शौक वाला बठोरा है। जेड़ा भाई खरीदे आज यदि कीमत कोई नहीं, मुनासिब कीमत दसता जावा। जेड़ा भाई भी खरीदना चाहता जनाब ये 85,000 की कीमत है, 85,000। जेड़ा भाई पहले राबता करसी जनाब उन्होंने ये बकरा मिल जासे जी।